छींक और जमाई के वक्त ये गलती मत करना वरना शैतान तुम पर हंसेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद। इसलिए जब कोई छींक कर अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो सुनने वाले को या रहमुकल्लाह कहना चाहिए। ये मुसलमान का हक है। लेकिन जब जमाई आए तो उसे जितना हो सके रोकना चाहिए और हाँ हाँ की आवाजें बिल्कुल नहीं निकालनी चाहिए, क्योंकि ये शैतान की तरफ से होती है और वो इसी पर हंसता है।